बात होगी शिक्षा की, विकास की, स्वास्थ्य की, भ्रष्टाचार की, जहां हर बच्चा पढ़े और आगे बढ़े, जहां हर नागरिक को मिले बेहतरीन स्वास्थ्य सेवाएं, जहां हर व्यक्ति को मिले रोजगार के अवसर और भ्रष्टाचार को मिल सके करारा जवाब। कहानी होगी हर गली, मोहल्ले, शहर, गांव और राज्य की। आपके साथ आपके हर मुद्दे पर सर्वोदय टाइम्स, सच्ची और निर्भीक पत्रकारिता का साथी। सर्वोदय टाइम्स, आपकी आवाज, आपकी सोच।